कुछ ऐसे जानवर जिनकी आवाज़ सुनकर तो आप भी कहेंगे। और लास्ट वाले की आवाज़ तो सबसे मजेदार होने वाली है। नंबर 3 पर आता है भेड़िया। दोस्तों, कभी न पालतू बनाए जाने वाले इस जानवर की आवाज़ सबसे डरावनी होती है, जो कुछ ऐसी होती है। नंबर 2 पर आता है जैगुआर। दोस्तों, जैगुआर मुख्य रूप से अमेज़न रेन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं, जो कि बहुत ही शानदार तैराक भी होते हैं, जिनकी आवाज़ कुछ ऐसी होती है। नंबर 1 को जानने से पहले अगर आपको भी लगता है कि आपके पापा एक रियल हीरो है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट्स में ये वाला इमोजी जरूर सेंड करना। नंबर 1 पर आता है बकरा। यदि आप भी गांव की तरफ रहते हो तो जरूर जानते होंगे कि इसकी आवाज़ सबसे फनी होती है।